लेवल बहुत डाउन है। तो पानी देखिए बीच में का है, पानी पीता है वहाँ से। और यहाँ का पानी ऐसा है कि सब लोग देखिए तो ये ठंडा हुआ पानी पी रहा है, नहीं पी रहा है। पता होगा हाँ, वहाँ तुम जाओ सब लोग ठंडा हुआ पानी पी जाते हैं, यहाँ पर देख लो पानी फिर से पी जा रहा है। और यहाँ पर भी खरीदना नहीं पड़ता है, पानी आता है। और यहाँ पर क्या सब जगह नल लगा हुआ है रोड पे। और यहाँ देखो चढ़ावा है तो चढ़ा दो, बस यही है। सरकार यहाँ का अच्छा और कुछ नहीं। सरकार यहाँ का बहुत अच्छा और कुछ नहीं।